दफा हो जो ये लो, ये भी तुम्हारी औकात यही है। रुको, इस बैग में क्या है, खोल के देखता हूँ। ओहो, तो हार उस बैग में लेकर भाग रही थी। चलो दफा हो जाओ। मैं तुम्हें जाने दो जान। हाँ जान, देखो मेरी जान का हुस्न कितनी प्यारी है। चलो जान, चलते हैं। तुम क्यों मेरे साथ ऐसा कर रही हो? मैं क्या कर रही हूँ? मैंने तुम्हारे लिए क्या नहीं किया? मैंने ये सब लेने के लिए क्या है, निकल जाओ मेरे घर से। रमन। अरे तमरिया। ये देखिए, मैडम अपने जो सिरेलिक लॉन्च करने का बोला था वो हो गया है। मैडम, अरे रिया माफ कर दो, मुझे मत छोड़कर जाओ। ठीक है चलो घर। माँ को पसंद करने वाले चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दो और कमेंट्स मीन आई लव यू माँ बोल दो।